क्या आपको नींद पूरी होने के बाद भी पूरे दिन नींद आती है? तो आपको हो सकती है इडियोपैथिक हाइपरसोम्निया नाम की बीमारी, जो कि एक रेयर स्लीप डिसऑर्डर है जिसमें हर वक्त थकान महसूस होती है और बेहोशी जैसी नींद आती है। ये डिसऑर्डर नर्वस सिस्टम डिसफंक्शन, ऑटो इम्यून सिस्टम में बदलाव या फिर कई बार जेनेटिक कारणों से भी होती है, जब ये बीमारी एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में पहुंच जाती है। नेशनल स्लीप फाउंडेशन के हिसाब से हर 10 लाख लोगों में 20 से 50 लोग स्लीप डिसऑर्डर का शिकार होते हैं। और क्योंकि ज्यादातर लोग सोने की इस प्रॉब्लम को आलस से जोड़ देते हैं, इस वजह से ये बीमारी लंबे समय तक बनी रहती है। तो ये वीडियो उन्हें जरूर शेयर करें जिन्हें पूरे दिन नींद आती है।